गुनहगार हूँ तुम्हारा, मानता हूँ। हाँ हुई है खता, जानता हूँ, पर तुमसे बेवफाई तो ना थी। कुछ पल का गुस्सा था शायद, पर रुसवाई तो ना थी। मैं बस आने ही वाला था, घुटनों पर बैठ बाहें फैलाने ही वाला था। पर जब आँख खुली तो देखा तुम महबूब किसी और की थी। तुम मेरी हो और मैं बस तुम्हारा, ये बातें बीते दौर की थी। मेरी आंखों में बस तुम थी, पर तुम्हारी नज़रें किसी और पे थी।